तो दोस्तों आज मैं अपने दिलों की धड़कन से ट्राली को लेकर जा रहा था, तभी 3 ट्रैक्टर वाले दिलों की धड़कन को रुकवाते हैं और कहते हैं कि अरे रोहित भाई, हम आपके दिलों की धड़कन के साथ टोचन करेंगे और अगर आप टोचन में हार जाओगे तो अपना ट्रैक्टर हमें देना पड़ेगा, और हम टोचन में हार गए तो हम अपने तीनों ट्रैक्टर आपको दे देंगे। तो मैं भी कहता हूँ कि ठीक है, और हम सभी टोचन करने के लिए तैयार हो जाते हैं। तो दोस्तों टोचन करने से पहले जो भी मीशू भाई को दिल से चाहता है वो वीडियो को लाइक करे और कमेंट में यह वाला इमोजी कमेंट करे, और हम सभी टोचन लगा लेते हैं और हमारा टोचन शुरू होता है। और यह क्या, उस तरफ 3 ट्रैक्टर होने के कारण वो मेरे दिलों की धड़कन को अपने ओर खींच रहे थे। फिर मैं अपने ट्रैक्टर में लगे डबल टर्बो को ऑन करता हूँ और मैं एक ही झटके में तीनों ट्रैक्टरों को हरा देता हूँ और मैं जीते हुए तीनों ट्रैक्टरों को अपनी ट्राली में लोड कर देता हूँ और मैं तीनों ट्रैक्टरों को लेकर अपने घर की तरफ चला जाता हूँ। हड़वे हड़वे चल किया प्यार की गाड़ी रे, भीतर गुड़ जागी